कम हो जाएगा। ठीक है। जी बोलो है ना। हाँ सर। बोलो। हाँ, कम से कम 2 दिन बाद आना। 2 दिन बाद आए? हाँ। तो अभी सिस्टम डेली वाला सिस्टम नहीं है। कल नहीं आऊँ? मेडिसिन वो होमियो का है, नेचुरल है, बहुत पावरफुल है और पूरा हड्डी के लिए और पूरा नस के लिए, क्या बोलता मसल्स के लिए लाभदायक होगा। कोई तकलीफ तो नहीं हुआ कि नहीं भाई? पहले डर था, अभी भी मेरे मन में डर था सर, झटका मार रहे थे फिर मेरी दर्द बढ़ नहीं गए। हाँ। लेकिन मैंने करने से बहुत अच्छा लगा। बहुत बहुत धन्यवाद भगवान का भी, सर का भी, रुचि का भी कि मेरा इतना अच्छा ट्रीटमेंट हुआ। बात में बहुत आभारी हूँ।